नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल बुद्धा जीएस सेंटर पर। प्रस्तुत है अमेरिकन पोएट वाल्ट व्हिटमैन की प्रसिद्ध कविता द वॉइस ऑफ द रेन का लाइन बाय लाइन हिंदी व्याख्या। फर्स्ट पार्ट में हमने कविता के इंट्रोडक्शन, कविता का सेंट्रल आइडिया और कविता के पोएटिक डिवाइस के बारे में चर्चा किया। यह इस कविता का सेकंड पार्ट है। इसमें प्रस्तुत है कविता की लाइन बाय लाइन हिंदी व्याख्या। प्रस्तुत है कविता द वॉइस ऑफ रेन का एक्सप्लेनेशन हिंदी में। एंड हु आर्ट दाउ सेड आई टू द सॉफ्ट फॉलिंग शॉवर। मैंने धीरे धीरे गिरती बारिश से पूछा, तुम कौन हो। यहाँ कवि बारिश से सीधे संवाद कर रहा है। वह बारिश को मानवीय रूप देता है और उससे पूछता है कि वह कौन है, जैसे बारिश का भी कोई व्यक्तित्व हो। Which strange to tell gave me an answer as here translated। यह अजीब है, लेकिन बारिश ने मुझे उत्तर दिया जैसा कि यहाँ अनुवादित किया गया है। कवि बताता है कि आश्चर्यजनक रूप से बारिश ने उसे उत्तर दिया। यह इंगित करता है कि प्रकृति में भी संवाद करने की क्षमता है, जिसे कवि महसूस करता है और उसे व्यक्त करता है। I am the poem of earth, said the voice of the rain। बारिश की आवाज ने कहा, मैं पृथ्वी की कविता हूं। यहाँ बारिश खुद को पृथ्वी की कविता के रूप में वर्णित करती है। इसका अर्थ है कि बारिश भी धरती की एक काव्यात्मक अभिव्यक्ति है जो जीवनदायिनी है और प्राकृतिक चक्र का हिस्सा है। इटर्नल आई राइज इम्पेल्पेबल आउट ऑफ द लैंड एंड द बॉटमलेस सी। मैं अनंत काल से भूमि और अथाह समुद्र से अदृश्य रूप में उठती हूँ। यह पंक्ति बारिश के जीवन चक्र को दर्शाती है। बारिश भूमि और समुद्र से भाप के रूप में ऊपर उठती है, जो एक अदृश्य प्रक्रिया होती है, लेकिन यह अनंत है और हमेशा जारी रहती है। अपवर्ड टू हेवन फेंस वेगुअली फॉर्मेट altogether changed and yet the same। आकाश की ओर ऊपर उठती है, जहां अनिश्चित रूप से निर्मित होकर पूरी तरह बदल जाती हूँ, फिर भी वही रहती हूँ। बारिश भाप के रूप में आकाश में उठती है, बादल बनती है और फिर धरती पर गिरती है। इस प्रक्रिया में वह बदल जाती है, लेकिन उसका मूल स्वभाव वही रहता है। यह प्रकृति के निरंतर चक्र को दर्शाता है। I descend to love the root atoms dust layers of the globe। मैं नीचे गिरती हूँ पृथ्वी की सूखी मिट्टी, अणुओं और धूल की परतों को भिगोने के लिए। बारिश वापस धरती पर गिरती है, जहाँ वह सूखे धूल और मिट्टी को भिगोती है। यह बारिश की जीवनदायिनी शक्ति को दर्शाता है, जो मृत और सूखे क्षेत्र को पुनर्जीवित करती है। And all that in them without me were seeds only latent unborn। और वह सब कुछ जो मेरे बिना केवल बीज थे, निष्क्रिय और अविकसित। यह पंक्ति बताती है कि बारिश के बिना बीज सिर्फ निष्क्रिय रहते हैं। बारिश के कारण ही वे अंकुरित होते हैं और जीवन प्राप्त करते हैं। यह बताता है कि बारिश ही जीवन का प्रारंभ करती है। एंड फॉरएवर by day and night I give back life to my own origin and make pure and beautify it। और हमेशा दिन और रात मैं अपने स्रोत को जीवन वापस देती हूँ, उसे शुद्ध और सुंदर बनाती हूँ। बारिश हमेशा अपने स्रोत यानी पृथ्वी को जीवन देती है। वह धरती को शुद्ध और सुंदर बनाती है। यह निरंतरता और प्राकृतिक संतुलन का प्रतीक है, जो बारिश के माध्यम से संभव होता है। फॉर सॉन्ग इशूइंग फ्रॉम इट्स बर्थ प्लेस आफ्टर फुलफिलमेंट वंडरिंग। गाने की तरह जो अपने जन्म स्थान से निकलता है, अपने कार्य को पूरा करता है और फिर इधर उधर घूमता है। कभी बारिश की तुलना एक गाने से करता है, जो अपने जन्म स्थान से निकलता है, अपने उद्देश्य को पूरा करता है और फिर अपनी यात्रा पर निकल जाता है। यह बताता है कि बारिश भी इसी तरह अपने चक्र को पूरा करती है। रेक्ड और अनरेक्ड डुली विथ लव रिटर्न्स।
चाहे उसकी परवाह की जाए या नहीं, वह प्रेम से वापस लौटती है। यह पंक्ति कहती है कि चाहे कोई बारिश की परवाह करे या नहीं, वह अपने प्रेम और जिम्मेदारी के साथ वापस लौटती है। यह प्रकृति की निस्वार्थ सेवा को दर्शाता है। कविता द वॉइस ऑफ रेन बारिश की अनवरत प्रक्रिया और उसके जीवनदायिनी गुणों को दर्शाती है। बारिश खुद को पृथ्वी की कविता कहती है, जो निरंतरता और प्राकृतिक चक्र को पूरा करती है। बारिश का जीवन चक्र जैसे वह समुद्र और भूमि से उठती है, आकाश में बदलती है और फिर वापस गिरती है। यह दर्शाता है कि जीवन में भी एक चक्र है जो कभी समाप्त नहीं होता और हमेशा पुनर्जीवित होता है। तो दोस्तों, यहीं पर समाप्त होती है हमारी व्याख्या। आशा करता हूँ ये व्याख्या आपको समझ में आई होगी। अगर ये व्याख्या आपको समझ में आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन दबा दें, ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।